मित्रों, जिनको खांसी सर्दी जुकाम हो जाए और बहुत ही सताए, तो उसके लिए बहुत सीधा साधा सरल उपाय बता रहा हूँ। ये है अडूसा, दूसरा नाम अडुलसा, और इसका बॉटेनिकल नाम है जस्टिका अधाटोडा। तो जस्टिका अधाटोडा नाम से आप अपनी प्रादेशिक भाषा में इसका नाम जान सकते हैं। मित्रों, इसके फूल बहुत ही सुंदर होते हैं और इसके सफ़ेद फूलों में पिंक की धाराएं होती हैं, मतलब लाइन से होती हैं। ये फूल है, पहचान लें। तो मित्रों, जो खांसी सर्दी और जुकाम से बहुत परेशान हो, वो इसकी पत्तियों का, कोमल पत्तियां का स्वरस जूस 10 ml निकाल लें और 10 ml हनी शहद मिला लें, दोनों को मिलाकर पी लें। एक बार फिर इसकी कोमल पत्तियां का स्वरस जूस निकाल लें 10 ml और 10 ml हनी शहद मिलाकर पी लें। दिन में केवल एक बार पीना है और ये केवल 5 दिन में भयंकर से भयंकर खांसी सर्दी जुकाम, नाक का बहना सब बंद कर देता है। एक बार अवश्य करके देखें मित्रों। ये बहुत सीधा साधा सरल उपाय मैंने बताया है, करके फ़ायदा उठाएं। मित्रों, ये मेरा चैनल आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करें और अपने मित्रों को भी भेज दिया करें मेरे वीडियो, उनको भी फ़ायदा हो। इसी के साथ नमस्कार। नेत्रपाल दुर्गादास कुशवाहा, कल्याण।